व्यूअर्स, वेलकम टू फिन स्ट्रीट। आज की वीडियो में हम आपका क्रिप्टो का ज्ञान जो है वो थोड़ा बढ़ाने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। जैसे हम आपको टाइप्स ऑफ क्रिप्टो कॉइन्स पहले ही बता चुके हैं कि कैसे अलग अलग तरीके के भी क्रिप्टो कॉइन्स होते हैं, अलग अलग तरह के क्रिप्टो कॉइन्स एग्जिस्ट करते हैं। जहां नॉर्मल क्रिप्टो करेंसीज होती है वहीं एक्सचेंज बैक्ड कॉइन्स भी होते हैं, नॉन फंजिबल टोकन्स के भी कॉइन्स होते हैं, और ऐसे ही काफी अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के डिसेंट्रलाइज्ड फाइनेंस के भी कॉइन्स होते हैं। और इन सब की वीडियोस हम ऑलरेडी आप तक पहुंचा चुके हैं। और आज हम आपके पास लेकर आए हैं एक और तरह के कॉइन्स जिनको कहा जाता है गेमिंग क्रिप्टो करेंसीज। और अब आप सोच रहे होंगे कि क्रिप्टो करेंसीज में गेम्स कहां से आ गई। तो अगर आपको ये नहीं पता तो ब्लॉकचेन को यूज करते हुए बहुत अलग अलग कंपनीज जो है वो गेमिंग में रेवोल्यूशन लेकर आ रही है बाय इंट्रोड्यूसिंग ब्लॉकचेन गेमिंग। यानी कि ब्लॉकचेन के प्लेटफॉर्म पे वो क्रिएट करते हैं अलग अलग गेम्स, और इस गेम्स के अंदर होते हैं अलग अलग एलिमेंट्स, और इससे यूजर्स किसी भी नॉर्मल गेम की तरह जो है वो प्ले कर सकते हैं। टिल डेट बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो गेमिंग क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड में आ चुके हैं। और जैसे आपको हर एक गेम में जो भी आप तक खेलते आए होंगे उसमें टोकन्स, कॉइन्स या पॉइंट्स दिए जाते हैं, वैसे ही इन गेम्स में जो ब्लॉकचेन के ऊपर एस्टैब्लिश हुई है, यहाँ पर बनी है, उनमें भी वही गेम्स जो आपको रिवॉर्ड में देती हैं वो होते हैं क्रिप्टो करेंसी टोकन्स, और उनकी होती है रियल लाइफ वैल्यू। आपने एकदम सही सुना कि आप गेम्स खेलते खेलते जीत सकते हैं क्रिप्टो करेंसीज जिनकी होती है रियल लाइफ वैल्यू। और अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे पॉसिबल है, तो हम सबसे पहले आपको बताते हैं कि ब्लॉकचेन जो है वहां पे अलग अलग तरीके की गेम्स जब वो बनाते हैं उसी के अंदर वो क्रिएट करते हैं अलग अलग तरह के एलिमेंट्स, यानी कि एक स्पेसिफिक गेमिंग के स्पेसिफिक एलिमेंट्स। अगर कोई वॉर गेम है तो उनके वेपन्स होंगे, अगर कोई कार रेसिंग गेम है तो उसकी कार्स होंगी, अगर कोई मोटर रेसिंग गेम है तो उसमें होगा मोटर बाइक। और ऐसे ही ये मोटर बाइक्स, कार्स और वेपन्स सिर्फ उस पर्टिकुलर गेम में ही यूज नहीं हो सकती, लेकिन बाकी भी काफी गेमिंग इकोसिस्टम्स में जिनसे भी वो इंटरकनेक्टेड होंगे वहां भी ये इस्तेमाल की जा सकती हैं। तो इसी तरीके से एक पर्टिकुलर एलिमेंट को आप उस पर्टिकुलर गेम के इकोसिस्टम में अलग अलग जगह पे यूज कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, आप इसे कस्टमाइज करते हुए अपने खुद के एलिमेंट्स भी उस ब्लॉकचेन पे क्रिएट कर सकते हैं, उनके अलग अलग एलिमेंट्स को कंबाइन करते हुए। जैसे कि अगर आपको एक कार रेसिंग गेम की अगर हम एग्जांपल दें तो उसमें आप खुद अपनी कार जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं अलग अलग फीचर्स को यूज करते हुए, और फिर उस कार को आप उसी इकोसिस्टम में स्टेक भी कर सकते हैं, और स्टेक करते हुए अर्न कर सकते हैं क्रिप्टो करेंसीज। यानी कि यहाँ पे सिर्फ गेम खेलते हुए ही नहीं आप पैसे जीत सकते, लेकिन इसके बावजूद गेम जब आप खेल लेंगे उसके बाद आइडल बैठे हुए भी अपनी कार्स या रेसिंग ट्रैक्स या ऐसी की एलिमेंट्स, वेपन्स जो हैं जो आपने क्रिएट किए होंगे उसे स्टेक करते हुए आप अर्न कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट क्रिप्टो करेंसी टोकन्स। और ऐसे ही जो है वो ब्लॉकचेन के नए नए यूजर्स गेमिंग इकोसिस्टम यूज करता जा रहा है, और यहाँ पे काफी नए नए प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हर रोज नए नए प्रोजेक्ट्स, नई नई गेम्स लेकर आते हैं अपने यूजर्स के लिए, और उन्हें प्रोवाइड करते हैं क्रिप्टो करेंसी टोकन जब भी वो उन गेम्स को प्ले करते हैं। और जहां ये था कि गेमिंग टोकन्स क्या होते हैं, अब हम आपको बताते हैं कुछ टॉप प्रोजेक्ट उनके स्टैटिस्टिक्स के साथ कि जो क्रिप्टो करेंसी मार्केट में बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं, बहुत इनोवेटिव गेम्स लेकर आ रहे हैं, और काफी अच्छे से अपने यूजर्स को एंगेज करते रहते हैं। सबसे टॉप पे बाय मार्केट कैपिटलाइजेशन है एक्सी इन्फिनिटी का AXS टोकन, और ये जो AXS टोकन है इसका करंट प्राइस है $83, और ये लास्ट 24 आवर्स में 1% से इंक्रीज हुआ है, और लास्ट 7 डेज में 10% से। इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो ये $5 बिलियन से भी ज्यादा है इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन। और करंटली AXS टोकन की सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है वो है 60 मिलियन AXS टोकन्स की, यानी कि 60 मिलियन से भी ज्यादा टोकन्स अभी गेमिंग यूजर्स के पास पहुंच चुके होंगे, इनके डेवलपर्स के पास पहुंच चुके होंगे AXS टोकन्स। ये था फर्स्ट प्रोजेक्ट। अब हम आते हैं सेकंड प्रोजेक्ट पे जिसका नाम है डिसेंट्रलाइज्ड। ये काफी ज्यादा फेमस है। यहाँ पे अलग अलग पार्सल्स ऑफ लैंड्स अवेलेबल होते हैं जहाँ पे यूजर्स क्रिएट कर सकते हैं अपने अलग अलग वर्चुअल रियलिटी के एक्सपीरियंसेस, और ऐसे ये प्रोजेक्ट फंक्शन करता है। और डिसेंट्रलाइज्ड का जो टोकन है जो यूजर्स को इन रिटर्न दिया जाता है उसका नाम है माना टोकन, जिसका करंट प्राइस है $1.07, जो लास्ट 24 आवर्स में 2% से इंक्रीज हुआ है। इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो ये $1.9 बिलियन से भी ज्यादा है इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन, और लास्ट 24 आवर्स में इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम $161 मिलियन का था।
और अगर हम इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें तो 1.7 बिलियन माना टोकन्स जो हैं वो करंटली सर्कुलेट हो रहे हैं मार्केट में यूजर्स के पास। इसके बाद आता है थर्ड प्रोजेक्ट जिसकी हम आज बात करने वाले हैं, जिसका नाम है इंजन कॉइन ई, और इसके टोकन का शॉर्ट है ENJ टोकन। और ये ENJ जो क्रिप्टो करेंसी है, इसका करंट प्राइस है $2.17 और ये भी लास्ट 24 आवर्स में 4% से इंक्रीज हुआ है। इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो ये $1.8 बिलियन पे इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है और लास्ट 24 आवर्स का इनका ट्रेडिंग वॉल्यूम $204 मिलियन का रहा। और करंटली 834 मिलियन ENJ कॉइन्स जो है वो करंटली सर्कुलेशन में है यूजर्स के पास। इसके बाद आता है अगला प्रोजेक्ट जिसके बारे में हम आपको बताते हैं, उसका नाम है द सैंडबॉक्स और इसके टोकन का नाम है सैंड टोकन और करंटली इसका प्राइस $0.9815 है और ये मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से 4th नंबर पे आ रही है करंटली, क्योंकि इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन है $870 मिलियन और इसका लास्ट 24 आवर्स का ट्रेडिंग वॉल्यूम अगर हम उसकी बात करें तो वो थी $302 मिलियन की और करंटली 885 मिलियन सैंड टोकन्स जो है वो काम कर रहे हैं, सर्कुलेट किए जा रहे हैं गेमिंग इकोसिस्टम में, क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड में। इसके बाद आता है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट जिसका नाम है रेव और रेव जो है इसका करंट प्राइस, मार्केट प्राइस है वो है $0.22 और इनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो ये है $82 मिलियन की और इनका लास्ट 24 आवर्स का ट्रेडिंग वॉल्यूम $3 मिलियन से भी ज्यादा था। और अगर हम इनकी टोटल सप्लाई की बात करें तो करंटली 278 मिलियन रेव टोकन्स जो है वो सर्कुलेशन में है मार्केट में एट द प्रेजेंट मोमेंट। तो ये थे टॉप 5 गेमिंग प्रोजेक्ट्स और क्या होते हैं गेमिंग टोकन्स। और अगर आपको इस वीडियो में किसी भी पॉइंट में कुछ भी डाउट है तो प्लीज आप हमें कमेंट सेक्शन में वो डाउट पूछ सकते हैं ताकि हम आपकी क्वेरीज को जल्द से जल्द वो है दूर कर सके, आपको उनके आंसर्स प्रोवाइड कर सके। और अगर आप ऐसे ही जानना चाहते हैं अलग अलग वैरायटी ऑफ कॉइन्स के बारे में और ऐसी क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड में कौन कौन से नए नए टर्म्स हैं, कौन कौन सी चीजें हैं यहाँ पे, और समझना चाहते हैं इनके ट्रेडिंग पैटर्न्स और इनके चार्ट्स, तो हमारे फाउंडर पंतुल बंसल ने अपने 5 साल के एक्सपीरियंसेस को 2 कोर्सेज में अपलोड किया है। इन कोर्सेज का नाम है क्रिप्टोनेक्स्ट और क्रिप्टोनाइट। आप अभी जाकर इन कोर्सेज को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप अपनी क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड की जानकारी को बढ़ाना चाहते हैं। देर मत कीजिए, इन दोनों कोर्सेज में डिटेल में एक्सप्लेन्ड है कि क्या होती हैं क्रिप्टो करेंसीज, क्या होती है ब्लॉकचेन्स, क्या होते हैं क्रिप्टो करेंसी वॉलेट्स और क्या होते हैं क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजेस। इन सब की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है इन दोनों कोर्सेज में और आप इन्हें सब्सक्राइब करते हुए जो है आप अपनी जानकारी बढ़ा सकते हैं क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड में। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो जो है वो बेनिफिशियल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और जब भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो तो बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि जब भी हम ऐसी वीडियोस लेकर आए फ्यूचर में जिससे आपका क्रिप्टो का ज्ञान इंक्रीज होगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास ही पहुंचे। थैंक यू व्यूअर्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। वी विल बी राइट बैक विद अनदर वीडियो ऑन द क्रिप्टो करेंसी वर्ल्ड वेरी सून।